नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रसाद और आप देख रहे हैं प्रसाद आयुर्वेद। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कफ खांसी से निजात पाने के लिए एक बहुत ही आसान और असरदार घरेलू नुस्खे के बारे में। दोस्तों, इस नुस्खे के प्रयोग से 3 दिन में चाहे कैसी भी खांसी होगी वो ठीक हो जाती है। आपको किसी भी एलोपैथी दवा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, इसके लिए आपको लेना है टंकड़ भस्म 500 मिलीग्राम, करीब आधा ग्राम, मुलहट्ठी चूर्ण 500 मिलीग्राम यानी आधा ग्राम, सीतोपलादी चूर्ण 1 ग्राम। इन तीनों को आपको बहुत अच्छी तरह से मिला लेना है। अगर आपके पास मलाई है तो उसमें मिला करके इसे दिन में 2 से 3 बार चाटना है। बस केवल 3 दिन लेना है। 3 दिन में आपकी कैसी भी खांसी होगी वो ठीक हो जाती है। अगर आपके पास मलाई नहीं है तो आप इसे मधु के साथ भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये था आज का नुस्खा जो कि कफ और खांसी के लिए है। अब कफ और खांसी के लिए कभी भी एलोपैथी दवा का इस्तेमाल ना करें। इसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो ये दवा आप देख लीजिए, आप 1 ही 2 दिन में कैसी भी खांसी होगी वो ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें। हमारे चैनल प्रसाद आयुर्वेद को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। वीडियो को शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय आयुर्वेद।